सही भाइयों को मेरा अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों आज हम आए हैं बिरज घाट टोल प्लाजा पे, आपको बैक कैमरा करके दिखाते हैं। दोस्तों ये है बिरज घाट टोल प्लाजा। तो आज हम आपको बताएंगे कि ट्रैक्टर का टूल लगता है या फिर नहीं लगता। बहुत से भाई हमारे सोचते हैं कि भाई ट्रैक्टर का टूल लगता है या फिर नहीं लगता। हमने ट्रैक्टर भरा हुआ है और दोस्तों लकड़ी भर रही है। अभी दिखाते हैं आपको कितने रुपये का अपना टोल कटेगा। ट्रैक्टर का दोस्तों टोल कटता है दोस्तों हमें बिरज घाट टोल प्लाजा पे, और टोल हमारा जो पैसे देगा भी तो लगभग हमारा 400 रुपये के समथिंग का टोल कटेगा। और आपको पर्ची दिखाते हैं काट के, और ये भाई हमारा टोल काटेंगे। तो भाई हमारे सोचते हैं कि ट्रैक्टर पर टोल नहीं लगता है दोस्तों, जो सिर्फ लकड़ी के लोड का है या फिर अन्य वैसे लोड का है, ना कि कोई गन्ने वगैरह भर रहे हैं तो उसका टोल नहीं लगता, और ना ही खाली पर टोल लगता है। जा जाओ घर पे जाओ, ये टोल की पर्ची में बड़ा महंगा चेक कर लेना।